आओ मैं आपको आज एक अच्छी चीज़ बताने जा रही हूँ। वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और गौर से ज़रूर देखना। मतलब क्या हुआ, कैसे हुआ, किस तरह से हुआ। सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा। जो चीज़ मैं दिखाने वाली हूँ मैं आपको बाद में दिखाती हूँ। ये झाड़ू है, उसके साथ एक छोटी बकेट है, उसके साथ एक बड़ी वाली बकेट है, और उसके बाद आपको क्या दिखाई दे रहा है, गेट है मकान का। तो ये सब चीज़ें मैं आपको नहीं दिखा रही, मैं आपको कुछ और दिखाने का यहाँ पे, मतलब मैं आपको कुछ और दिखाना चाहती हूँ। क्या दिखाना चाहती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। तो आओ मेरे साथ। ये मशीन का बटन है ना, क्या लिखा है इसके ऊपर, ज़रा गौर से पढ़ना आप। वैसे मुझे पता है, आप सबको पता है कि ये चीज़ किसके काम आती है। वो चीज़ आप भी अच्छी तरह जानते हो और मैं भी अच्छी तरह जानती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है सुपर ड्राई, उसके बाद लिखा है डेलिकेट, उसके बाद लिखा है नॉर्मल, और उसके बाद लिखा है स्पिन ड्राई टाइमर। ये तो आपने पढ़ लिया है और आपको पता ही होगा, जो लोग वॉशिंग मशीन को यूज़ करते हैं उनको पता ही होगा कि ये किस चीज़ की काम आता है। जो ये वाला बटन है किस चीज़ की काम आता है, ये भी मैं आपको नहीं दिखा रही, मैं आपको दिखा रही हूँ कुछ और चीज़। मैंने उल्टा शुरू किया है, जो व्लॉग है मैंने उल्टा शुरू किया। उल्टा इसलिए शुरू किया कि आप अच्छी तरह समझ सकें। उसके बाद यहाँ पर लगे 3 बटन, दिखाई दे रहे होंगे ना। इन 3 बटन को भी आप स्किप करें। आप आए मेन पोर्शन पे। यहाँ पे है एक और बटन, यहाँ पे क्या लिखा है आप पढ़ सकते हो। सबसे पहले लिखा है वॉश, उसके बाद लिखा है स्पिन, और उसके बाद लिखा है वाटर सेलेक्टर। ज़िंदगी हो गई है, एक अरसा हो गया है इस मशीन को यूज़ करते हुए, बट समझ नहीं आई। इसका काम है कपड़े वॉश करना, कपड़ों को ड्राई करना और उनको बाहर निकालना। प्रेस तो ये मुझे करके देती नहीं है कपड़े। अगर ये मुझे कपड़े प्रेस करके देती तो हो सकता है मैं इसकी तो कोई तारीफ़ करती या कुछ, बट ऐसा कुछ है नहीं है। और इसके ऊपर लिखा है AG पॉजिटिव। आओ जी पॉजिटिव रहो। तो आपका भी हक बनता है कि आप भी पॉजिटिव वे में रहें। मतलब एक मशीन जो क्या है, मतलब नॉन लिविंग थिंग है, वो हमें सिखा रही है कि हमें क्या करना है, पॉजिटिव रहना है। अफसोस। और साथ में लिखा है इसने सिल्वर वॉश टेक्नोलॉजी। मतलब सिल्वर की चीज़ें ये धो के देती है, मतलब सिल्वर की तरह चमका के देती है। टेक्नोलॉजी आगे ना। और मैं आपको जो चीज़ बताना चाहती हूँ वो अलग है। ये बटन था, यहाँ पर रखेंगे ना, इसको यहाँ से कपड़े वॉश होंगे, मतलब पानी इसमें सेलेक्ट होगा कपड़े धोने के लिए। उसके बाद ये जो है, ये है स्पिन का ऑप्शन। यहाँ पे रखेंगे तो भूल कर भी कभी इस बटन को यहाँ पर रख के आप पानी को मतलब सेलेक्ट नहीं करना मशीन में, क्योंकि पानी सारा आपका वेस्ट हो जाएगा। जो ज़रूरी बात थी मैं ये बताने जा रही थी। तो ये वाला बटन, ये भी आपको पता है, 0 पे रखेंगे, मशीन बंद, नो वर्क, जब कुछ नहीं करना होगा। और 15 पे रखेंगे तो अपने कपड़े वॉश करने के लिए ऑटोमेटिक ये 0 पे चली जाएगी जब हमारे कपड़े वो हो जाएंगे। और उसके बाद ये 3 सिस्टम है, डेलिकेट, नॉर्मल, इंटेंसिव। इसमें आपको किस कंडीशन के कपड़े हैं, मतलब किस कंडीशन में धोने हैं, ये वो XYZ। वॉश टाइमर, वॉश सेलेक्टर और ड्रेन सेलेक्टर। और यहाँ पर रखेंगे पानी, इसमें सेलेक्ट होगा, यहाँ पे रखेंगे और पानी बाहर निकल जाएगा। कुछ नहीं, बस फ्रॉड था छोटा सा आप लोगों का, मतलब आप लोगों के साथ छोटा सा फ्रॉड किया कि आप थोड़ा वीडियो को देख लो, बाकी कुछ नहीं था। अल्लाह हाफिज़, बाय। नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी सच क्या था।